प्रारंभ किया जाए। सम्मानित पत्रकार साथियों, आप सबको नमस्कार। मैं नरेश उत्तम पटेल, विधान परिषद सदस्य, समाजवादी पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष हूं और आज मैं कुशीनगर जनपद में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी के निर्देश पर जो प्रत्येक विधानसभा में बूथ अध्यक्षों का सम्मेलन, सेक्टर अध्यक्षों का सम्मेलन हो रहा है, उसकी समीक्षा के लिए आया और उसकी मैंने समीक्षा भी एक विधानसभा में की है, अन्य विधानसभाओं में जिले के संबंधित नेतागणों को भेजा है। बूथ स्तर का संगठन मजबूत करके हम इस चुनाव में 2019 के चुनाव में पार्टिसिपेशन करेंगे। अपने बूथ प्रभारियों, कार्यकर्ताओं की बदौलत समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव जी के विकास परक एजेंडे को लेकर, बहुजन समाज पार्टी समाजवादी पार्टी के गठबंधन को लेकर हम 2019 के चुनाव में उतरेंगे और उत्तर प्रदेश से भारतीय जनता पार्टी का पूरा सफाया करेंगे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी से जनता त्रस्त है। जनता बहुत ही आक्रोशित है। जनता का काम भारतीय जनता पार्टी ने 5 वर्ष में कोई नहीं किया। जो वादा किया था भारतीय जनता पार्टी ने 2014 के पहले कि हम 90 दिन के अंदर महंगाई खत्म कर देंगे, लेकिन महंगाई लगातार बढ़ती जा रही है। जो डीजल में महंगाई बढ़ी, पेट्रोल की महंगाई बढ़ी, गैस, रसोई गैस के दाम बढ़े, खाद के दाम बढ़े, खाद के बोरी का वजन घटा, दवा का दाम बढ़ा और शिक्षा शुल्क बढ़ा। तो दवा, पढ़ाई, बिजली महंगी हो गई। महंगाई पर रोक भारतीय जनता पार्टी ने नहीं लगाया, बल्कि पूंजीपतियों को धन कमाने का मौका दिया, जिससे इस देश के चंद पूंजीपतियों की पूंजी में बहुत बड़ा इजाफा हुआ है। बीजेपी ने 2014 के पहले कहा था कि हम किसानों की आय को दुगना कर देंगे, लेकिन आज सबसे ज्यादा परेशान किसान है। किसान को वादा किया था कि हम स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट लागू करेंगे और किसान को लागत से जौड़ा मूल्य देंगे, लेकिन 5 वर्ष के अंदर भारतीय जनता पार्टी सरकार ने किसानों को निराश किया और किसानों को आर्थिक तंगी में जीएसटी और नोटबंदी से भारी परेशानी हुई। जिस समय नोटबंदी हुई उस समय किसानों की फसलों को कोई पूछने वाला नहीं था। आलू, टमाटर, प्याज, लहसुन, गेहूं, धान सस्ता बेच करके किसान परेशान हो गया। किसान का सबसे ज्यादा नुकसान भारतीय जनता पार्टी ने किया, जिससे किसानों में भी आक्रोश है और किसान भी तैयार है 2019 के चुनाव में कि कितनी जल्दी चुनाव आवे और हम बीजेपी से निजात पावें। बीजेपी ने कहा था कि हम 2 करोड़ लोगों को प्रतिवर्ष रोजगार देंगे, लेकिन 5वां बजट पेश हो गया और 5 बजट पर बीजेपी ने नौजवानों को, बेरोजगार नौजवानों को रोजगार देने का कोई कार्य योजना नहीं बनाई, केवल जुमलेबाजी। 2 करोड़ नौजवानों को प्रतिवर्ष रोजगार देने का वादा भी इनका गलत साबित हुआ और कहा था कि हम स्वदेशी अपनाएंगे, काला धन लाएंगे वापस, इस देश के अंदर स्वदेशी अपनाएंगे, लेकिन विदेशी लोगों को यहां पर व्यापार करने की खुली छूट दे दी गई। यूपीए सरकार में 49% एफडीआई थी, भाजपा में 100% हो गई। बीजेपी 2014 के पहले एफडीआई के विरोध में बात करती थी, लेकिन बीजेपी ने 5 वर्ष के अंदर एफडीआई को 100% लागू करा दिया, जिससे विदेशी कंपनियों को, बहुराष्ट्रीय कंपनियों को भारत में व्यापार करने की खुली छूट हो गई। और स्वदेशी अपनाने की बात करने वाली भारतीय जनता पार्टी ने भारत के अंदर कोई कुटीर उद्योगों को बढ़ावा देने का इंतजाम नहीं किया।
उल्टे बगल के देश चाइना को, चीन से इस देश में सारा माल आ रहा है, छोटा छोटा सामान, इवन दैट दिवाली जलाने वाला, दीपावली में झालर, छोटे छोटे सामान सारे भारत में चाइना के लोग यहाँ पर बेच रहे हैं और चीन को इस देश के अंदर व्यापार करने का पूरा मौका दिया। अभी पिछले 2017-18 में उत्तर प्रदेश सरकार का बजट 4,28,000 करोड़ का था और चाइना का एक्सपोर्ट भी 4,28,000 करोड़ था। उत्तर प्रदेश के बजट के बराबर चाइना ने भारत में निर्यात किया। इस तरीके से दूसरे देशों का माल यहाँ पर बेचने की खुली छूट है और वो मनमानी दाम पर बेचते हैं, उनके दामों पर कोई नियंत्रण नहीं है और भारत की जनता इनके जुमलेबाजी में लगातार परेशान हो रही है। भारतीय जनता पार्टी ने महंगाई कम करने का, बेरोजगारी समाप्त करने का, किसानों को फसल का दाम देने का, ये सारे वादे से मुकर गई। भारतीय जनता पार्टी अब जनता का ध्यान हटाना चाहती है और जनता ध्यान उठाने के लिए तमाम तरीके के नई नई रचनाएं, नए नए जुमले बीजेपी फेंक रही है, लेकिन जनता पूरी तरीके से जान चुकी है कि भारतीय जनता पार्टी किसान विरोधी है, नौजवान विरोधी है, मजदूर विरोधी है और भारतीय जनता पार्टी इस देश के मेहनतकश लोगों के लिए कोई काम नहीं कर रही है। अगर कोई काम कर रही है तो चंद पूंजीपतियों के लिए काम कर रही है। आज जितने सरकारी संस्थान हैं उन सरकारी संस्थानों को भी बेचा जा रहा है प्राइवेट लोगों को। अभी आप देख रहे होंगे, कल ही नागरिक उड्डयन विभाग ने अमौसी एयरपोर्ट का कल अखबार में निकला था कि अमौसी एयरपोर्ट भी अडानी साहब के पास हो गया। तो चाहे वो हमारे भारत के विमानपत्तन हो, उड्डयन विभाग हो या इंस्टीट्यूशन हो जहाँ पर गरीब का बच्चा कम फीस पर पढ़ता था, वो गरीब के बच्चे को प्राइवेट में सहारा लेना पड़ेगा और सहारा लेना पड़ेगा, उसको फीस ज़्यादा देनी पड़ेगी। किसान, मजदूर, छोटा दुकानदार, पत्रकार भाई, सारे लोग अपने बच्चों को टेक्निकल एजुकेशन दिलाने के लिए बहुत ही मुसीबत में अपने बच्चों का शिक्षा ग्रहण करा पाएंगे। जहां 3 लाख फीस थी वहां 23 लाख फीस हो गई। कई शिक्षा संस्थानों में जहां पर सरकारी शिक्षा संस्थानों पर 3 लाख रुपया थी वहां 23 लाख रुपया हो गया। इस तरीके से शिक्षा संस्थानों को प्राइवेट हाथों में देना, ये गरीबों के पेट में लात मारना है। हम समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव जी के जो विकास का एजेंडा है, जो उनका सोच का नज़रिया है, उस सोच के आधार पर जनता के बीच में है। इसीलिए अभी गोरखपुर में जो चुनाव हुआ था, उस चुनाव में किसानों ने, नौजवानों ने नकार दिया बीजेपी को। जो अभेद किला कहा जाता था गोरखपुर का, उस अभेद किले को आप सबके आशीर्वाद से, जनता के आशीर्वाद से, जनता के सहयोग से भारतीय जनता पार्टी को हटा दिया। फूलपुर जहां डिप्टी चीफ मिनिस्टर थे वहां भी जनता ने इनको नकारा। कैराना जो मोहब्बत जहां पर इस बार कायम किया है वहां के लोगों ने, इन्होंने नफरत फैलाकर कैराना 2014 में जीता था, वहां की भी जनता ने इन्हें नकार दिया। नूरपुर में इनको नकार दिया और बगल के राज्य मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी का सफाया हो गया है। आगे 2019 के चुनाव में हम इस प्रदेश से समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता मिलकर और हम मतदाताओं से प्रार्थना करके कि आपका भविष्य समाजवादी सोच से बढ़ेगा, अच्छा बनेगा, अच्छा जीवन बनेगा, इस बात को लेकर जनता के बीच में जाएंगे और 2019 के चुनाव में अपने बूथ के प्रभारियों के माध्यम से मतदान कराएंगे। 100% मतदान कराने की अपील करते हैं और मतदाता सूची का संशोधन पिछले 1 महीने से चल रहा है। भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशों के अनुरूप हम समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं के माध्यम से भी मतदाता सूची को संशोधित कराने में हम सब लोग सहयोग दे रहे हैं। कल 28 तारीख है, 28 तारीख के बाद मतदाता सूची में कोई संशोधन नहीं होगा। मैं पत्रकार भाइयों के माध्यम से, जनता से, कार्यकर्ताओं से मैं अपील करता हूं कि जिन भाइयों का नाम छूट गया हो या जिन भाइयों का उम्र 18 वर्ष 31 जनवरी को पूरा हुआ हो, वो अपना अपना नाम जुड़वा लें
और इस लोकतंत्र के महापर्व में पूरा मतदान करें और भारत में राजनीतिक परिवर्तन करें, आगे का भविष्य ठीक करें। ये मुझे आपके बीच में संक्षिप्त बातें अपनी रखनी थी। सर अभी आपने दौरा किया, जहरीली शराब से कुछ लोगों की मौत हो गई थी यहाँ पे, अब मौके पर वहाँ पे गए थे, क्या उसमें सत्यता आपने क्या पाया? देखिए, जहरीली शराब का धंधा पूरे प्रदेश में चल रहा है। कुशीनगर ही नहीं, अभी सहारनपुर में 100 के ऊपर 157 लोग, जो आप लोगों के अखबारों में आया समाचार, 157 लोग शराब में जहर मिला हुआ पी करके, जहरीली शराब पी करके मर गए। तमाम जगह पर जहरीली शराब का धंधा चल रहा है। सरकार का नियंत्रण नहीं है। सरकार के जो अधिकारी हैं उन लोगों के संरक्षण में ये शराब का कारोबार हो रहा है, और कारोबार खनन का, बालू मोरम का भी हो रहा है। बालू मोरम का खनन हो रहा है, और बालू मोरम का गिट्टी का दाम घट नहीं रहा। जो ट्रक, जो आप हम लोग जहाँ के, हम लोग बुंदेलखंड के रहने वाले हैं, बुंदेलखंड के पास के, जो ट्रैक्टर की 100 फीट की ट्राली 2500 रुपए की मिलती थी, वो अब 6000 की मिलती है। तो बालू महंगा है, आलू सस्ता है। अध्यक्ष जी, आपने कहा कि पूरे प्रदेश में ये अब जहरीली अवैध शराब का कारोबार चलता रहा है। इसका मतलब ये मानते हैं कि पिछली सरकारों में भी इस तरह का धंधा चलता रहा है? मैंने ये कहा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में अधिकारियों के संरक्षण में ये धंधा चल रहा है। आपके पार्टी के द्वारा ये मांग की गई थी कि मृतक परिवारों को 50-50 लाख रुपया दिया जाए, अन्यथा उनको 2 लाख रुपया दिया गया। इसके बाद हाँ, मैंने अभी पता किया अपने पार्टी के नेताओं के माध्यम से, कुछ जगहों पर उन परिवारों से हम लोगों ने मुलाकात की है। उनको पता ये चला है कि 2 लाख रुपए का चेक मिला है। हमारी मांग है, समाजवादी पार्टी की मांग है कि उन मृतक परिवारों की हालत बहुत ख़राब है, बहुत गरीब है, विधवा महिलाएं हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं। उन छोटे बच्चों के पालन पोषण के लिए सरकार को पर्याप्त मदद करनी चाहिए, और हम समाजवादी पार्टी के लोग अपने से जो हो सकता है, हम अपने कार्यकर्ताओं के माध्यम से भी उनकी मदद करेंगे। कुछ दिन पहले ही 5 सदस्यीय टीम का दौरा हुआ था समाजवादी पार्टी के द्वारा, मांग की मृतक परिवारों को 50। सदन में हम सब ने उठाया था। हमारे विधान परिषद के सदस्य हैं रामावत जी, इन्होंने एक नोटिस दिया, उस नोटिस पर चर्चा हुई विधान परिषद के अंदर। उनको मांग किया है कि उनको 50-50 लाख रुपए उनके मृतक परिवारों को दिया जाए और दोषियों को सजा दी जाए। सर, गठबंधन की सरकार बनती है तो कौन बनेगा प्रधानमंत्री? गठबंधन की सरकार बनने के बाद लोकसभा के सदस्य तय कर लेंगे कि हमारा प्रधानमंत्री कौन बनेगा। एक ताज़ा घटनाक्रम जो अभी हुआ है, सेना ने सर्जिकल स्ट्राइक की है, उसमें आपको कुछ करना है? हम पुलवामा में जितने शहीद हुए हैं उनकी बहादुरी की सराहना करते हैं, उनको सलाम करते हैं, और उनको हम श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। उनके परिवारों के साथ हम सब लोग उनके दुख के साथ हैं। सर, भारतीय वायुसेना द्वारा जो है पाकिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक करके जो है आतंकवादी ठिकानों को खात्मा कर दिया गया, क्या भारत ने अपना वो जो जवान हमारे शहीद हुए थे उनका बदला ले लिया? हम भारत के उन वीर जवानों का, शहीद जवानों का, हम इस देश के बलिदान के लिए उनके संघर्ष को नतमस्तक होते हैं, उनको नमन करते हैं, और इस देश की सुरक्षा में जो उन्होंने अपना जीवन दिया है, उससे इतिहास हमारे इस देश का जो स्मरण करता है। और उन नौजवानों को, जिन लोगों ने आतंकवादियों को मारा, आतंकवादियों को समाप्त किया, उनको भी हम धन्यवाद देते हैं और देश की तरफ से उनकी तरफ कृतज्ञता ज्ञापित करते हैं। धन्यवाद।